Hello friends, welcome back to my channel All Things Gardening Cinderaria winter का बहुत खुब सूरत flower है इसमें mostly hybrid variety ही नर्सरीज में available रहती है इसकी hybrid variety का size छोटा होता है इसका flower भी छोटा होता है लेकिन इसमें flowers ज्यादा आते हैं Cinderaria में flower बंचेज में आते हैं दूसरी variety होती है जो देसी variety होती है इसका Cinderaria का flower बड़े size का होता है इसकी leaves भी बड़े size की होती है और flower भी बड़ा होता है नर्सरीज में ये बहुत कम मिल पाता है ये देसी variety का Cinderaria है जो बड़े size का flower है hybrid variety के Cinderaria में flowering जल्दी start हो जाती है जबकि देसी variety के Cinderaria में flowering बहुत late start होती है यानि की इसका growing period भी बहुत ज़्यादा long होता है इसको flowering करने में बहुत ज़्यादा time लगता है ये जो flower आपको दिखाई दे रहे हैं ये देसी variety के Cinderaria यानि की जो giant वाला Cinderaria होता है उसके हैं अब ये देखें ये dwarf वाला यानि की hybrid वाला Cinderaria है जिसका plant छोटे size का है दोनों में आपको फर्क दिखाई दे रहा होगा उपर वाला देसी variety का है और नीचे वाला hybrid variety का है ये देसी वाला जो Cinderaria है इसके seed मैंने घर पर ही लगा कर इसकी pot तयार की है इसके seed मैंने seed and pot से मगाई थे अक्टूबर में मैंने इसके seed बोई थे और अब ये flowering कर रहा है एक डेड़ मैंने तक ये flowering करता रहेगा Cinderaria मुझे बहुत पसंद है क्योंकि ये shade में flowering करता है इसे धूब के requirement बहुत कम होती है एकदम shade में भी ये खिल जाता है मैंने इसे shade वाले हिसे में ही रखा है जहां पर बहुत कम धूप आती है ये बहुत low maintenance plant है लगाने के बाद किसी भी care की इसके लिए जरूरत नहीं पड़ती है इसमें बिमारिया नहीं लगती है कम से कम soil bond problem तो इसमें मैंने नहीं देखी ज्यादा watering नहीं करनी पड़ती है क्योंकि इसे हम लगातार shade में ही रखते है हमारे garden में इसके bright color कितनी रौनक लई कराते है इसके बिना winter garden बिलकुल अधुरा है कितने vibrant color और color variation इसमें है ये winter season का बहुत खोबसूरत plant है अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया है तो इसे like कर लीजे और subscribe नहीं किया है तो subscribe भी कर लीजे happy garden ने